हे गाइस, गुड मॉर्निंग। एंड अभी सुबह के 6 बजे हैं। कल रात हम देर से सोए। जैसे मतलब कल रात का जो एपिसोड था वो अपलोड होने में ही टाइम लगा मुझे। क्योंकि मैं रात में मतलब दिन भर तो बिज़ी था ही, उसके बाद आके मैंने वीडियो एडिट किया एंड अपलोड किया। तो सोने में मुझे कल आई थिंक 11:30 बज गए। तो मेरे लिए तो वो लेट ही था, 1 घंटा में लेट सोया तो। और बस थका था तो नींद भी बहुत अच्छी आई, मतलब मस्त हो गया एकदम विदाउट ब्रेकआउट एनी। एंड अभी फ्रेशन अप होके जिम के लिए निकलेंगे। आज लेग डे है तो आई थिंक हमें जल्दी निकलना होगा और लेग्स भी जल्दी ख़त्म करने पड़ेंगे आज, क्योंकि बहुत सारा काम है यार आज। मतलब जाने से पहले, क्लास जाने से पहले हमें कपड़े मतलब इस्त्री वगैरह करने हैं, कुछ सामान भी खरीदना है। बहुत काम है भाई आज, बहुत टेंशन आ रही है। बट एनीवे हम कर लेंगे। अभी निकलते हैं जिम के लिए। वेलकम टू द न्यू एपिसोड गाइस। और आज सुबह सुबह अपने साथ एक बुरी घटना घटी। बुरी मतलब कि जब मैं कबर्ड खोल रहा था ना, तब मेरा जो फेस सीरम है वो मैंने रखा था और मैं मतलब कपड़े ढूंढ रहा था आज के लिए। व्हेन आई वाज सर्चिंग फॉर द क्लोथ्स, तो वो गिर गई यार नीचे। वो गिर के फूट गई ब्रो। कांच की शीशी थी, फूट गई। और मेरा मन अभी भी उसी में लगा हुआ है कि यार शिट, गई अपनी। अभी अभी तो लाई थी भाई। दो ही दिन हो गए भाई। 2 ही दिन में मेरा काम ख़त्म हो गया। थोड़ा सा उसमें था तो मैंने एक मतलब छोटी डब्बी में निकाल दिया। वो छोटा डब्बा होता है ना एक, हाँ उसमें निकाल दिया। अभी उससे काम चला लूँगा कुछ दिन। बट यार बहुत तकलीफ़ होती है यार। मतलब एटलीस्ट 10 दिन तो भी चलना चाहिए था ना। उसमें गलती मेरी ही है, मेरी ही गलती से गिर गया वो। अभी खुद को क्या गालियाँ दूँ, बहुत मन दुख रहा है यार। अगर कभी भी आपके साथ ऐसा हो तो भाई बहुत दुख लगेगा। सच्ची में बता रहा, 2 ही दिन हुए थे, 2 दिन यूज़ करी, मस्त अच्छा लग रहा था मेरे को भी यूज़ करते करते है कि अपनी स्किन अभी ग्लो करेगी एंड वो सब मतलब वो सब दिमाग में था। और अचानक से फकअप हो गया सब। अभी क्या है, अभी बैठो, जितना है उतना यूज़ करो, उसके बाद देखते नया लागे। अभी नहीं, बहुत खर्चा हो गया भाई। मेरी फटनी चालू है, तुम्हारे को क्या बताओ। 15 दिन रह गए और मेरी अभी से फटनी चालू है। हाँ, अभी और होने वाला है। आज और थोड़ा बहुत सामान लेना है, ये है वो, कोई बात नहीं, कर लेंगे। एंड आज है लेग डे, तो मैं शायद से आज स्क्वाट्स नहीं करूँगा, क्योंकि उसमें मेरा टाइम ज़्यादा जाएगा। मतलब आधा पौना घंटा तो उसी में लग जाएगा। एंड उसके बाद हमें आज जल्दी निकलना है और उससे पहले थोड़े बहुत काम भी करने हैं। तो आज हम स्क्वाट नहीं करेंगे। आई एम सॉरी गाइज। लास्ट टाइम मैं जब स्क्वाट कर रहा था ना, तो मैं कर तो रहा था, शूट के लिए कर रहा था। बट जब घर आके मुझे जो लोअर बैक में स्ट्राइक फील हुई ना, तो आपको नहीं बता सकता भाई, बहुत पेन हुआ था। इवन दो आई वॉज लिफ्टिंग लाइट वेट, स्टिल आई थिंक माई लोअर बैक हैजंट कम्प्लीटली रिकवर्ड येट। अंकल जी मेरे से नाराज़ है क्योंकि कल हमने चीट किया। अंकल जी मेरे से बहुत नाराज़ थे क्योंकि कल हमने चीट किया उन पे। तो आज मेरे को कैरी बैग भी नहीं दी, बस केले दे के छोड़ दिया। ये ले बोले जा। मैंने बोला भाई सॉरी तो नहीं बोलूँगा अभी उसको।
मैं नहीं दूँ। We have arrived at the gym. तो फर्स्ट मूवमेंट हमारी होगी स्क्वाट्स। अगर आप सोचोगे भाई ये चूतिया बना रहा है, नहीं भाई। देखो, जब मैंने सोचा था कि मैं लेग प्रेस लगाऊंगा, तो मेरा सबकॉन्शियस माइंड ने मुझे ये बता दिया था कि भाई देख, अगर तू अभी से भूसी बनेगा कुछ फायदा नहीं है। घुस जा स्क्वाट करने, क्या हो जाएगा, आधा घंटा लेट ही हो जाएगा ना, ठीक है, उतना मैनेज कर लेंगे आप। क्योंकि आपके साथ भी ऐसा होना चाहिए, अगर आप कोई भी मतलब एक्सरसाइज कर रहे हो या आपका करने का मन नहीं कर रहा, बट आपका सबकॉन्शियस माइंड आपको हिट कर रहा है कि भाई नहीं, डोंट बी अ पुसी, डोंट बी अ पुसी, तो यू शुड लिसन टू दैट। लेट्स मूव टू द स्क्वाट्स। I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood, but then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud, you don't speak quietly. Opinions. तो स्क्वाट्स पे हमें मिले 11, 12 एंड 12, मतलब प्रीटी मच इज द सेम, बट हमने एक सेट में प्रोग्रेस की है, दैट इज द सेकंड सेट। एंड पहले सेट में मैंने काउंट नहीं किया, जब मैंने फुटेज चेक की तो 11 ही काउंट हुए टोटल। तो मैंने वो पहला सेट पकड़ा 11, 12 एंड 12। हम अभी लेग प्रेस करेंगे, आई थिंक हम इसके 4 सेट करेंगे। मैं एक बार नोट्स में चेक कर लूंगा कितने करने हैं कितने नहीं। लास्ट टाइम वी डिड इट विद आई थिंक 100 kgs। लेट्स पुट ऑन सम वेट। Find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. Gotta get through this, life is a nuisance, tie up some loose ends. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, we made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass halfway. I know, it's easier to hide than just to lay low. Not everyone in life has got a halo. I'm standing in the red inside a payphone, just wanna break, no. I'm not gonna give in, take a last shot, Michael J. Win. No, I'm not a robot, I'm in my own skin. Never get lost when thoughts pull you in. I miss the old you, we died with a purpose. All the energy around me felt nervous, scared I would pop off fast to the surface. Had to cut it off before you made me worthless. Torn apart, I've been torn and scarred. I had to give an art, but now I'm thinking smart. I'm keeping up my guard, I'm hiding every card. A royal flush of love, you never know what's hard. With a back to the mat, gonna see where I'm at. I'ma fight like I'm mad, I'ma be something that they can never be me. Nice try, but they'll see I achieve everything while they stay salty. I just gotta get through, gotta get through. I just gotta get through, gotta get through. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding. From the words I spit, so sharp, so freezing, so cold. लेग कर्ल के साथ हमारा लेग डे खत्म होता है। आज मुझे मतलब सबसे टफ एक्सरसाइज लेग कर्ल लगी, क्योंकि आज मैंने थोड़ा सा इस पे वेट बढ़ाया, तो वेट बढ़ाने से थोड़ा सा मेरा
पोस्चर भी खराब हुआ, प्लस मुझे एक्सपेक्टेशन से बहुत कम रेप्स मिले। आई थिंक 780 रेप्स मिले। स्टिल इट गुड। मतलब नेक्स्ट लेग डे जब हम लेग कल करेंगे तो आई थिंक थोड़ा बहुत हमें वेट ड्रॉप करके प्रॉपर फॉर्म में रेप्स लाने होंगे। स्ट्रेचिंग करेंगे तो सीधा आपको घर मिलेंगे। Whole frostbite they feeling I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough Cause climb. I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be मील्स आर रेडी। आज बहुत फास्ट बनाया है। गड़बड़ी में मैंने राइस में नमक ही नहीं डाला, तो अभी ऊपर से डाल दिया थोड़ा बहुत। एंड ये खा लूँगा, उसके बाद आयरनिंग करना है, बस यहीं पे करूँगा और बैग पैक करनी है। एंड रीडिंग आज मैं आने के बाद करूँगा क्योंकि आज बहुत लेट होने वाला है हमें, क्योंकि आज 3 से आई थिंक 7 या 8 बजने वाले हैं आने के लिए। तो आई विल मैनेज दैट समहाउ। मतलब सोने से पहले मैं रीड कर लूँगा थोड़ा बहुत। गाइज वी आर ऑफ टू क्लास। आज हमें लेट होने वाला है एंड यू गाइज कैन सी आई एम लुकिंग गुड टुडे। हाँ, आज मैंने थोड़ा बहुत स्टाइलिंग किया, 1 घंटा गया भाई मेरा उसमें, और मेरे को करना ही था आज क्योंकि इंस्ट्रक्शन ही वैसे थे। अभी निकलते हैं क्लास। खाया भी नहीं, बस सुबह की एक मील मतलब अपना चिकन और राइस है, उसके बाद कुछ नहीं। एंड मैंने सेकंड मील अपने बैग में ले ली है, अभी उधर खाऊंगा। जाने से पहले मैं माँ को कॉल करूँगा क्योंकि उसका सुबह कॉल आया था व्हेन आई वाज कुकिंग, तो उसके बाद मैंने उसे कॉल ही नहीं किया। अभी माँ को कॉल करूँगा। एंड आई थिंक ये वाली वीडियो थोड़ी लेट होगी आज, 10 बजे से 11 बजे के बिटवीन आ जाएगी आज। सॉरी गाइस, थोड़ा एडजस्ट कर लेना। हम जा रहे हैं वापस घर पे, मतलब अपने पीजी पे जा रहे हैं। तो आज बहुत देर हो गई यार, क्योंकि मॉक शूट था, क्लिप में दिख गया होगा आपको। सुबह से मैंने कुछ खाया भी नहीं, बहुत भूख लगी है भाई। मतलब वो फर्स्ट मील से मैंने अभी तक खाया नहीं। मैंने टिफ़िन ले लिया था, वो भी नहीं खाया। अभी घर जाके पहले टिफ़िन खाऊंगा और वीडियो साइमल्टेनियसली वीडियो भी एडिट करूँगा। आज थोड़ा बहुत मुझे लेट होगा वीडियो अपलोड करने को, क्योंकि खाना है और एडिट करना है, बुक भी रीड करनी है। आई थिंक जस्ट आज के दिन एडजस्ट कर लेना गाइस, बस। my feelings, I'ma be fine, need time and I'll soon be winning. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. जस्ट डन विद द रीडिंग। अभी मैं वीडियो अपलोड कर दूंगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ अपने किसी दोस्त के साथ शेयर कर देना। एंड आई विल सी यू इन द नेक्स्ट वीडियोज़ गाइस। टिल देन, पीस आउट।